नमस्ते। नमस्ते, मैं सोहनशी चौहान आज आपको हिचकी से बचने के उपाय होम्योपैथी के माध्यम से बताना चाहता हूँ। निश्चित रूप से हिचकी आ जाने के बाद कई बार कई दिन लोगों को तकलीफ़ होती रहती है। तो कुछ लक्षण ऐसे हैं जिनको अगर ध्यान में रख के हम दवा लेंगे तो तुरंत हमको आराम आ जाएगा। जैसे खाने के बाद चलने वाली हिचकी और जिसके पेट में एक स्थान पर दर्द होता हो उसको नेट्रम फास्ट 6X दवा लेना है। और ऐसे व्यक्ति जिसको पित्त की प्रकृति है, पीला पीला मुंह में आ जाता है, उसको अगर हिचकी चलती है तो उसको नेट्रम सल्फ 6X दवा का उपयोग करना है। और आपने देखा होगा कोई बहुत अति संवेदनशील होता है जिसको बार बार छींकें आती है, नींद में बड़बड़ाता है और शोर के प्रति उसको तकलीफ़ होती है। ऐसे व्यक्ति को अगर हिचकी चलने लग जाए तो उसके लिए साइलिस या ट्विलेक्स 4 गोली देना है। एक ऐसा व्यक्ति भी होता है जिसको नमक बिना मांगे वो खाता है। जब भी कोई खाना खाना शुरू करता है सबसे पहले नमक अपने खाने में डालता है। ऐसे व्यक्ति को अगर हिचकी चलने लग जाती है तो उसके लिए नेट्रम और 6X दवा बहुत अच्छी दवा है। और ऐसा व्यक्ति जिसको दिन रात हिचकी बंद ही नहीं हो रही है उसके लिए मेगफास्ट 6X दवा इसका उपयोग करना है। इन सारी दवाओं को जैसा मैंने बताया है 4 गोलियां लेना है। हर 15-20 मिनट में ले लीजिए, 3-4 बार लेने पर आराम हो जाएगा। और जब आराम हो जाता है और भविष्य में ना हो तो इन्हीं दवाओं की 200 पोटेंसी सप्ताह में 1 बार लेते रहें। 4-5 बार लेने के बाद भविष्य में हिचकी चलने की संभावना भी समाप्त हो जाएगी। धन्यवाद। आपने जो है मेरे वीडियो लाइक करना शुरू कर दिए हैं और सब्सक्राइब भी कर रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते, जय हिंद।